भाई जो इस वीडियो में देखिए इसमें तो इतनी खांसी आ रही है ना कि डॉक्टर भी डॉक्टर परेशान हो साहब गया घर इसका का इलाज नहीं है, करते थोड़ी करते। तबीयत कहाँ वही कहाँ खराब कूदते है। हुए घूम रहा है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अरे डॉक्टर साहब ये क्या करो आज तो दादी अपनी उतरने की स्टाइल ही इसी है ये उतरे तो डॉक्टर साहब जी छोरों पहले थाने चेक कराना पड़सी मेरो नाम है डॉक्टर झटको, पहली छोरे नाडो पटको। अरे वो तो आडो ही पड़िया क्यों माथो खराब करे है बालों जट तेरे सलमान खान की सी अभी देखो ते ठीक कर दिया। क्या होता डॉक्टर साहब इन गोली